अगर आपके पास Redmi 10A या 12C या कोई और फ़ोन है तो उसके अंदर आप साउंड एडिशनल सेटिंग को किस तरीके से सेट कर सकते हो। साउंड एडिशनल सेटिंग होती क्या, मैं ये बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हमको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। उसके बाद हमें नीचे जाना है, साउंड एंड वाइब्रेट का ऑप्शन शो होगा, इस पर टैप कर लेना है। फिर उसके बाद हम सबसे नीचे जाना है। नीचे आने के बाद एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन होगा, हम जैसे इस पर टैप करेंगे पहला ऑप्शन होता है हमारा डायल पैड टून। आप यहाँ पर नंबर डायल करते हो, मैं आपको दिखा देता हूँ हर चीज़। मैं यहाँ पर नंबर डायल करता हूँ तो यहाँ पर आप देखते हो आपको यहाँ पर डायल करते समय टून शो हो रही है, यानी कि आपकी टून बज रही है। अगर मैं इसको एक बार ऑफ़ कर देता हूँ तो फिर मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आवाज़ शो नहीं हो रही। अगर हम इसको ऑन कर देंगे तो शो होगी नहीं। फिर उसके बाद हमारा होता है ये टैप साउंड। यहाँ पर जैसे मैं किसी भी चीज़ को टैप कर रहा हूँ तो साउंड शो हो रहा होगा। अगर हम इसको ऑफ़ कर देंगे तो हम कुछ भी करेंगे तो हमारा साउंड शो नहीं होगा। फिर उसके बाद हमारा होता है प्ले साउंड विद लॉक। हम स्क्रीन को लॉक करेंगे तो आधे से साउंड शो हो रहा है। अगर हम इसको ऑफ़ कर देते हैं एक बारी, स्क्रीन को ऑफ़ करते हैं कोई साउंड नहीं होता हमारा यहाँ पर। फिर उसके बाद हमें यहाँ पर ऑप्शन शो होता है प्ले साउंड विन टैगिंग स्क्रीनशॉट। स्क्रीनशॉट लेते हम, साउंड शो हो रहा है, इसको ऑफ़ कर देंगे, हमारे यहाँ पर साउंड नहीं बजेगा। तो हम इसको ऑन कर लेते हैं स्क्रीन लेते समय हम यहाँ पर, और इसे भी कर लेते हैं। उसके बाद होता है हमारा प्ले साउंड एंड इंस्टॉलिंग ऐप। आप कोई भी ऐप को इंस्टॉल करोगे वहाँ पर आपको साउंड शो होगा। फिर उसके बाद हमारा होता है प्ले साउंड डिलीटिंग आइटम। आप कोई भी चीज़ को डिलीट करोगे तो वो आपके यहाँ पर डिलीट कर में साउंड शो होगा। प्ले साउंड विद चार्जिंग। आप चार्जिंग में फ़ोन लगाओगे तो आपका यहाँ इस तरीके से अगर ऑन होगा तो आपका साउंड बजेगा, वरना ऑफ़ होगा तो नहीं बजेगा। और प्ले ऑडियो एट सेटअप। आप कोई भी न्यू म्यूज़िक को सेट करोगे तो वहाँ पर आपका टून शो होगा, वरना ऑफ़ होगा तो नहीं होगा। इस तरीके से तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन में एडिशनल सेटिंग को सेट कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।